दोस्तों दुनिया में तो बहुत प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। सब किसी न किसी तरह की आवाज़ प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि साउंड। तो जैसे कि कुत्ते भौंकते हैं और बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है और बहुत कुछ। लेकिन क्या आपको पता है कि इस दुनिया में और एक ऐसा प्राणी है जिसका जो कि साउंड प्रोड्यूस नहीं कर पाते। दरअसल दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ जिराफ के बारे में, जो कि बहुत लंबे होते हैं और उनका गर्दन भी 3 मीटर लंबा होता है। और दरअसल इनके केस में क्या होता है कि इनका जो वॉइस बॉक्स होता है, यानी कि जो लार्निक्स जो कि गले में प्रतीत होता है, वो उनका प्रेजेंट नहीं होता, जिसके चलते वो लोग साउंड प्रोड्यूस नहीं कर पाते। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा।